अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका दोस्त उस्मान और आप देख रहे हैं किंग टेक्निकल टिप्स। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि खूबसूरत आवाज में हम कैसे नात पढ़ें। ये वीडियो उन दोस्तों के लिए है जिनको नाते पढ़ने का बहुत ज्यादा शौक है। तो इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आप अपना शौक पूरा कर सकें और खूबसूरत आवाज में नाते पढ़ सकें। इस मकसद के लिए दोस्तों मैं आपके लिए ऐसी एप्लीकेशन लाया हूं जिसे आप इंस्टॉल करके इको इफेक्ट हासिल कर सकेंगे। उसके बाद आपको किसी सिस्टम की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसी सिस्टम में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। जो नातों के लिए सिस्टम लगाते हैं, माइक लगाते हैं, आपको किसी चीज की जरूरत नहीं है। बस एक एप्लीकेशन की जरूरत है जो कि मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा, जिसको आप इंस्टॉल करके इको इफेक्ट हासिल कर सकेंगे और बहुत ही खूबसूरत आवाज बना सकेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को स्किप मत करें ताकि आप अच्छी आवाज में नाते पढ़ सकें। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबाना मत भूलें। दोस्तों, मैं हर वीडियो में आपको बताता हूं कि सब्सक्राइब करना और लाइक करना और साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलें। आपकी बहुत मेहरबानी। अब हम अपनी वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है और सर्च में आकर लिखना है इको। इको लिखेंगे तो आपको इस तरह की एप्लीकेशन शो हो जाएगी। इस एप्लीकेशन की 4.1 की रेटिंग है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है और 1 मिलियन इसके डाउनलोड्स हैं। इस एप्लीकेशन की अगर बात करें तो ये एप्लीकेशन सिर्फ आधे MB की है, जो कि बहुत ही कमाल है। अब मैं आपको इंस्टॉल करके इसे दिखा भी देता हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये आधे MB की थी, जल्दी से इंस्टॉल भी हो गई है। मैं इसे यहाँ से ओपन करता हूँ। तो इस एप्लीकेशन का ये इंटरफेस आपके सामने जब शो हो जाएगा तो आपने इसको यूज़ करने से पहले इसकी सेटिंग कर लेनी है। सेटिंग का आपको मैं तरीका बताता हूँ। ये साइड पे 3 डॉट्स पे जाना है, ये आ जाएगा सेटिंग सेकंड नंबर पे, इसको दबाना। सेकंड पे लिखा है रिकॉर्ड बटन, इसको आपने कर देना है टैप टू रिकॉर्ड। इको इफेक्ट यहाँ पे हुआ है ऑफ, इसको आपने कर देना है ऑन। इको वॉल्यूम यहाँ पे 40 है, इसको 40 रहने दें, नहीं तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। जहाँ जैसे आपने इको रखनी है, पीछे ज़्यादा रखनी है कि कम रखनी है, ये आप पे डिपेंड करता है। इको डिले में आप इसको 0.2 पे रख दें या 0.5, डिफ़ॉल्ट सेटिंग जिस तरह के डिफ़ॉल्ट सेटिंग में 0.5 था तो इस पे ही रहने दें। ये भी आप पे डिपेंड करता है, आपने अपनी सेटिंग के मुताबिक जैसे आपने नात पढ़नी है उसके मुताबिक आपने इसको रखना है। अब आपने बैक करने के बाद ये इस तरह आ जाएगा आपके सामने। जब आपने अपनी रिकॉर्डिंग करनी है ना, तो आपने इस रिकॉर्ड बटन को दबा देना है। जब आपकी रिकॉर्डिंग ख़त्म हो जाए दोबारा इसको दबाना है, आपकी रिकॉर्डिंग खुद ही प्ले हो जाएगी। उसको आपने करना है स्टॉप। स्टॉप करने के बाद आपने ये जो स्टार बना हुआ है ऊपर, इसको दबा देना है। आपकी जो रिकॉर्डिंग होगी ना, वो सेव हो जाएगी और सेव होके आपकी ये साइड पे रिकॉर्डिंग में आ जाएगी। फिर आपने इसको क्लिक करना है, जिस रिकॉर्डिंग को आपने सेव करना है अपने मोबाइल में या मेमोरी कार्ड में, उसको आपने ऐसे क्लिक करना है करके, तो इसको दबाना है आपने, ये सेव बटन का है, इसको दबाएंगे तो वो सेव हो जाएगी। मैं अभी इस वक्त आपको नात पढ़ के नहीं सुना सकता, मेरा एक तो एक्चुअली गला बहुत ज़्यादा ख़राब है, मैं बहुत मुश्किल से बोल रहा हूँ, बार बार मुझे रिकॉर्डिंग करनी पड़ी है, मेरा सही नहीं है, मेरी तबीयत ज़्यादा सही नहीं है। मैं अपने दोस्त की आपको सुना देता हूँ, मैंने वो सेव की हुई है, आपको मैं सुनाता हूँ। कहीं बख्शिश की घटा है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा और सुना कि मैंने सेव की हुई थी रिकॉर्डिंग, वो आपको मैंने सुनाई है, मेरे दोस्त की है।
मेरे दोस्त का नाम है सैफ, वो नाते पढ़ता है, उसने इसी से रिकॉर्ड किया है, इसी सॉफ्टवेयर से मेरे मोबाइल में रिकॉर्डिंग हुई है उसकी वो। तो दोस्तों आप भी नाते पढ़ें, खूबसूरत आवाज़ बनाएं अपनी और दोस्तों को सुनाएं। अल्लाह हाफिज़। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलें। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिया करें, शेयर आगे कर दिया करें, मेरी इससे हौसला अफजाई होती है।